हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल तवा मसाला। आज की हमारी जो रेसिपी है उसका नाम है थिक सेक। तो आइए उसके लिए हम इंग्रेडिएंट्स देख लें। हाइड एंड सीक बिस्किट, दूध, केसर पिस्ता आइसक्रीम और चोको चिप्स। अब हम थिक सेक बनाने की प्रोसेस शुरू करेंगे। उसके लिए सबसे पहले हमें इस तरह से एक बाउल लेना है। यहाँ पे मैंने हाफ कप दूध लिया है, उसे इस तरह से बाउल के अंदर ट्रांसफर कर लेंगे। और ये जो मैंने हाइड एंड सीक बिस्किट लिए हैं, यहाँ पे मैंने 2 से 3 नंग बिस्किट का इस्तेमाल किया है। उसे इस तरह से हाफली क्रश कर लेंगे, इसके अंदर डाल देना है और ग्राइंडर का इस्तेमाल करते हुए हमें इसे इस तरह से क्रश कर लेना है। ये हमने बिस्किट को दूध के अंदर क्रश कर लिया है। अब हमें इसके अंदर ये हमने जो केसर पिस्ता आइसक्रीम लिया है उसे डाल देंगे। आइसक्रीम को आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। यहाँ पे मैं 2 टेबलस्पून आइसक्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। और आइसक्रीम डालने के बाद इसे फिर से इस तरह से क्रश कर लेना है हमें। ये सारी चीज हमारे घर में इजीली अवेलेबल रहती है, इसीलिए जब भी आपके घर में कोई गेस्ट आता है तो आप तुरंत ये फिर से बना सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए तवा मसाला चैनल और क्लिक कीजिए बेल आइकॉन पर और पाइए फूड रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। ये हमने बिस्किट और आइसक्रीम को इस तरह से अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। अब हम इसे गार्निश करेंगे। सर्व करने के लिए हमने ये ग्लास लिया है, इसके अंदर इसे डाल के अब इसके ऊपर हमने जो हमारे फ्लेवर का आइसक्रीम लिया है, यहाँ पे मैंने केसर पिस्ता मेरे फ्लेवर का आइसक्रीम लिया है। अगर आपको स्ट्रॉबेरी पसंद है तो आप स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम इस्तेमाल करके स्ट्रॉबेरी शेक बना सकते हैं। चॉकलेट आइसक्रीम इस्तेमाल करके चॉकलेट शेक भी बना सकते हैं। इस तरह से ऊपर से आपको आइसक्रीम डाल के अब थोड़ी सी ये चोको चिप्स हमने ली है उसे इस तरह से डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं आज की हमारी रेसिपी थिक सेक अब पूरी तरह से रेडी है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ फटाफट से बन जाने वाली ये हमारी रेसिपी पूरी तरह से रेडी है। आपके घर में जब भी कोई गेस्ट आए या फिर बच्चों को पसंद हो तो आप तुरंत ही ये रेसिपी बहुत ही आसान तरीके के साथ बना सकते हैं। तो ऐसी ही ढेर सारी रेसिपी देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी रेसिपी को शेयर करना मत भूलिए। थैंक यू।